योगी पुलिस लाख दावे कर ले, लेकिन उत्तर प्रदेश में अपराध रुकने का नाम नहीं ले रहा है। ये ताजा मामला है फिरोजाबाद का, जहां पटाखे जलाने को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया। विवाद भी ऐसा कि दोनों पक्षों ने बंदूकें निकाल ली और फिर शुरू हुआ खूनी खेल। दोनों पक्षों ने एक दूसरे पर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद अफरा तफरी मच गई। इस घटना के बाद जमकर पथराव भी हुआ, जिसमें कई लोग घायल भी हो गए। पुलिस रिपोर्ट की माने तो फायरिंग में 5 लोग घायल हुए हैं, जिनका इलाज लखनऊ ट्रॉमा सेंटर में चल रहा है। घायलों में 2 की हालत गंभीर बताई जा रही है। घटना की सूचना मिलते ही कई थानों की पुलिस और विभाग के उच्चाधिकारी मौके पर पहुंचे और घटना के बारे में जानकारी दी। पुलिस के मुताबिक कुछ लोग एक दुकान पर खड़े थे, जिनमें किसी बात को लेकर कहासुनी हो गई। कुछ ही देर में माहौल उग्र हो गया और बात गोलीबारी तक पहुंच गई। देखिए, आपकी जानकारी में लाना चाहूँगा, ये भीड़ भाड़ के चलते रास्ते में तमाचेबाजी को लेकर के ये बात बढ़ी, जिसमें 12 बोर के छर्रे लगे हैं। जो 5 लोग घायल हुए हैं, आउट ऑफ डेंजर हैं और बॉडी के नीचे वाले पार्ट में लगे हुए हैं। इसमें एफआईआर हमारे पास आई है, जिसमें 4 लोगों को नेम किया गया है, जिसमें 2 लोगों की गिरफ्तारी की जा रही है और 2 लोगों की गिरफ्तारी का प्रयास जारी है। हमारा प्रयास है कि जल्दी से जल्दी वो गिरफ्तार भी सुनिश्चित कर ली जाए, ताकि मौके पर पूर्ण शांति व्यवस्था की स्थापना हो जाए। हालांकि दोनों पक्षों का कहना है कि उनकी कोई गलती नहीं है, लड़ाई सामने वाले ने शुरू की थी। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर मामूली कहासुनी को लेकर फायरिंग शुरू हो जाती है और इसमें किसी आम इंसान की जान चली जाती है, तो इसके लिए जिम्मेदार कौन होगा? फिलहाल पुलिस मामले की तह तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। सौरभ जो है दारू पी के आया था। आने के बाद उसने यहाँ मोहल्ले में कुछ लड़कों से चैट करी, मारपीटी करी। उसके बाद जब मामला साथ हमने करा के दोनों लोगों को वापस भेज दिया, उसके बाद वो वहाँ से 4-5 लोगों को लेके आया हथियार लेके, और यहाँ उसने फायरिंग करी, जिसमें कि मेरे परिवार के 3-4 लोग घायल हैं, जो अस्पताल में स्वयं मौजूद हैं। सौरभ कौन है और कहाँ का रहने वाला है? सौरभ नई बस्ती का कुआं वाली गली का रहने वाला है। दिलीप यादव पुष्प पीटर का भतीजा है, जिसके बाबा का नाम राजवीर सिंह यादव है। तो आखिर क्या वजह रही कि वो अचानक आके अनाधुन? कुछ नहीं, सिर्फ मुँह वाली की चैट थी और कुछ नहीं था, और कोई ऐसी बात नहीं थी। फिरोजाबाद से सुधीर शर्मा की रिपोर्ट।